नमस्कार मित्रों, मैं योगाचार्य वैद्य राकेश शर्मा अपने YouTube चैनल वैद्य राकेश शर्मा में आपका स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम आपके सामने सर्दियों में विशेष रूप से बहुत से लोगों को कफ वाली खांसी होती है और कफ की वजह से थोड़ी सी सर में ठंड लग जाए, थोड़ी नाक के द्वारा ठंडी हवा चली जाए, थोड़े पैरों के द्वारा ठंड लग जाए, तुरंत उसे कफ की समस्या बन जाती है और कफ इतना आता है कि व्यक्ति परेशान हो जाता है। उस कफ वाली खांसी का आज ऐसा सुगम, बहुत ही शानदार और ऐसा बेहतरीन बहुपरीक्षित नुस्खा आपके सामने लेकर आया हूं कि इसे आप अपने घर बैठे बना सकते हैं और इस कफ वाली खांसी से निजात पा सकते हैं। तो सुनिए, नुस्खा बहुत कारगर है, वीडियो पूरा देखना। देखो, आपको आँख, सफ़ेद आँख जो है, यह जंगलों में विशेष रूप से सड़कों के किनारे पर खूब भारी मात्रा में मिलता है। तो इसमें जो ये बिना खिली कली होती हैं, बिना खिली जो कली जब तक खिलती नहीं है, ये बिना खिली कली, इस तरह की बिना खिली कलियों को 15 ग्राम कली ले आएँ जंगल से तोड़कर। ये 15 बहुतायत में खूब मिलता है और ये 15 ग्राम बिना खिली आँख की कली, सफ़ेद आँख की कली, और इन्हें एक तोड़ कर लाकर 15 ग्राम लाकर रख लें। और 15 ग्राम सफ़ेद पपरिया कत्था, सफ़ेद पपरिया कत्था जो होता है वह पंसारी के यहाँ जो आराम से हर शहरों में और कस्बों में जड़ी बूटी बेचने वाली दुकानें होती हैं, उन पर मिल जाता है। सफ़ेद पपरिया कत्था 15 ग्राम, 15 ग्राम ये बिना खिली आँख की कली, और 15 ग्राम काली मिर्च का चूर्ण, यानी 15 ग्राम काली मिर्च लाकर उन्हें पीस लो, चूर्ण बना ले महीन। और 5 ग्राम साबुत जो लौंग होती हैं, फूल वाली लौंग मोटी, वो 5 ग्राम उन्हें पीस लो। और 5 ग्राम मुलहटी का चूर्ण। अब क्या क्या बताया? 15 ग्राम यह इसकी आँख की कलियाँ, 15 ग्राम आँख की कलियाँ, 15 ग्राम काली मिर्च का चूर्ण, 15 ग्राम सफ़ेद पपरिया कत्था उसका चूर्ण, और 5 ग्राम मोटी वाली जो फूल वाली लौंग होती है उसका चूर्ण, और 5 ग्राम केवल मुलहटी का चूर्ण। इन चीज़ों को एक जगह डालकर अच्छी तरह से, थोड़ा शहद डालकर अच्छी तरह किसी खरल में या किसी बर्तन में अच्छी तरह घोट लें, और घोट कर इनकी करीब मटर के दाने से कुछ मोटी इनकी गोलियां बना लें, और इन गोलियों को थोड़ा हवा में फैलाकर और हवा लगाकर सुखाकर एक कंच की शीशी में भरकर रख लें। जिस व्यक्ति को कफ की बहुत अधिकता हो रही हो, कफ जा रहा हो, तो वह थोड़ी थोड़ी देर में एक एक गोली चूसता रहे। उसके चूसने मात्र से, थोड़ी थोड़ी देर में चूसने से कफ जो अंदर जमा हुआ कफ है वो पतला होकर निकल जाएगा और आगे कफ बनने की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। और जिस दौरान आप ये प्रयोग को करते हैं, इतने दिन तक रोगी को ठंडा पानी ना दें, उसे गर्म पानी पिलाना है। और ठंडी और खट्टी को खट्टी चीज़ भी ना दें। थोड़ा घी, तेल, अधिक चिकनाई वाली चीज़ों का भी परहेज रखें। 100% लाभ मिलता है। बहुत ही कारगर नुस्खा है, बहुत फ़ायदे का नुस्खा है। इसमें आपका कोई खर्च नहीं होता, एक पैसा आपका नहीं लगता, और आपका रोगी घर बैठे ठीक हो जाता है। इस तरह के वीडियोज़, आपके फ़ायदे के वीडियोज़ आप तक पहुंचाने का मेरा ध्येय है। और तो आप उसे क्या नाम, हमारे वीडियोज़ को देखें और लाभ उठाएं। इसी तरह के और अच्छे आपके काम के वीडियो के साथ फिर अगली वीडियो पर मिलते हैं। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।